तो अभी हमने इस वाले मॉड्यूल को जब बाहर निकाला, तो बाहर निकालने के बाद हमने सभी की सभी रेजिस्टेंस इसकी निकाल के बाहर और इसको अच्छे से टेस्ट किया, तो हमें ये लास्ट वाले पेयर उनके खराब मिला है, जो NJW सीरीज का इसमें भी लगा हुआ है। ये भी प्रोटोन के एम्पलीफायर के जैसा सेम मॉड्यूल है, तो पावर पावर का फ़र्क है और साइज़ का फ़र्क किया हुआ है। तो ये भी RX 3000 के बराबर ही है, सेम है। तो अभी इसमें नया वाला पेयर डालेंगे हम NJW का, और इसका जो माइका पेपर अच्छे से क्लीन करने के बाद ही इसमें लगाएंगे नई पेस्ट लगा के। तो इसको प्रॉपर ओके करने के बाद एक बार आपको दिखाते हैं, उसके बाद एम्पलीफायर में फिट करके टेस्टिंग भी करेंगे इसकी।